अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। मेरा नाम है मानो। आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग अपने कोई सी भी अपने कीबोर्ड या माउस के ऊपर कुछ भी प्रेस करें तो आप अपने डेस्कटॉप के ऊपर कैसे शो कर सकते हैं, कुछ इस तरह से। जैसे यहाँ पे मैं अभी प्रेस कर रहा हूँ FG, कुछ भी मैं प्रेस कर रहा हूँ तो ये देख लें यहाँ पे मेरे पास यहाँ पे शो हो रहा है एक विंडो के अंदर। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं कुछ भी 5, 6, 7 कुछ भी प्रेस कर रहा हूँ तो यहाँ पे मेरे पास इस तरह से शो हो रहा है। मैं अभी लेफ़्ट क्लिक होल्ड करके कर रहा हूँ तो ये देख लें यहाँ पे मेरे पास होल्ड भी शो हो रहा है और लेफ़्ट क्लिक भी शो हो रहा है। मैं राइट क्लिक किया, यहाँ राइट क्लिक तक शो हो रहा है, सही। और मैं अभी नमलॉक खुला है तो ये भी शो हो रहा है। तो ये सबको आप लोग अपने डेस्कटॉप के ऊपर कैसे शो कर सकते हैं तो ये आज की वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा। तो आप लोग को वीडियो लास्ट से देखनी है और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वेलकम बैक फ्रेंड। तो समय पहले आप लोगों को अपने गूगल पे क्रोम पे चले जाना है। यहाँ पे आपको सर्च करनी है मेरी वेबसाइट कंप्यूटर स्विट 52 आपको यहाँ पे सर्च करनी है और फिर यहाँ पे आपको सब ऊपर दिख जाए computersuite52.blogspot.com। सही, यहाँ पे आपको ये मेरी वेबसाइट शो हो जाएगी और फिर यहाँ पे आपको मिलेगा QI प्रेस पोर्टेबल डाउनलोड। आपको क्लिक करना है इसके ऊपर। आप लोग इसके ऊपर जैसे क्लिक करेंगे आप लोगों के पास इस तरह का कोई पेज खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो और फिर यहाँ पे आपको दिख जाए डाउनलोड का ऑप्शन। आप लोग कर देना इसके ऊपर क्लिक। ये आप लोगों को इसके ऊपर डाउनलोड के ऊपर क्लिक कर लेना है तो आप लोगों को इस तरह का एक गूगल ड्राइव का पेज खुल के आ जाएगा। ये अभी हमारे पेज खुल रहा है, ये देख लें यहाँ पे हमारे गूगल ड्राइव का पेज खुल के आ चुका है इस तरह का। जैसे मैं डाउन नाउ के ऊपर क्लिक किया तो फिर यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख जाए यहाँ पे डाउनलोड का। आप लोगों को कर देना है इसके ऊपर क्लिक। इसके ऊपर आप जैसे क्लिक करेंगे तो ये हमारा बिल्कुल थोड़ी देर के अंदर डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। यहाँ पे आप ये देख सकते हैं ये फ़ोन से हमारे डाउनलोड होना शुरू हो गया और ये हमारा पूरा डाउनलोड हो भी चुका है, ये देख लें आप, सही है। तो मैं ऐसे कर देता हूँ यहाँ से शो इन फोल्डर। मैंने इसे जैसे शो इन फोल्डर किया यहाँ पे मेरे पास ये इसका जिप फाइल आ चुकी है। तो मैं कर देता हूँ इसे एक्सट्रैक्ट। मेरे पास 7 जिप, आपके पास जो भी हो आप उससे एक्सट्रैक्ट हेयर या एक्सट्रैक्ट फाइल कुछ भी कर सकते हैं। मैं कर लेता हूँ अभी इसे एक्सट्रैक्ट हेयर। मैंने इसे जैसे एक्सट्रैक्ट हेयर किया, ये मांगा है पासवर्ड। तो आप लोगों को पासवर्ड क्या डालना है, आप लोगों को यहाँ पे जब डाउनलोड करूँगा तो यहीं पे आप लोगों को यहाँ पे पासवर्ड भी दिख जाएगा, यहाँ पे 400, सही है। यहाँ पे से आपको ये पासवर्ड कॉपी कर लेना है और यहाँ पे फिर आप लोगों को ये पासवर्ड डाल देना है। यहाँ पे आप ये देख भी सकते हैं यहाँ पे मैं 4 बार मैं 0 लिख दिया और ये मेरा पासवर्ड था। तो मैं आप क्लिक कर देता हूँ इसके ऊपर, ओके के ऊपर मैं इसे क्लिक कर देता हूँ। मैंने ओके के ऊपर जैसे क्लिक किया यहाँ पे आप देख सकते हैं एक इस तरह की और एक इस तरह की मेरे पास ये फाइल आ चुकी है, सही है। तो अब आप लोगों को अपने स्क्रीन के ऊपर ये शो कैसे करना है, ये जो भी मैं अपने की प्रेस करता हूँ वो सब मैं आपको शो कैसे करनी है। आपको करना है इस वाले सेटअप के ऊपर क्लिक और इसे कर देना है यहाँ से रन एज़ एडमिनिस्ट्रेटर। तो यहाँ पे जैसे ही मैं इसे रन एज़ एडमिनिस्ट्रेटर किया मेरे पास इस तरह का एक पेज खुल गया, सही। आप लोगों को कर देना यहाँ पे इसे पढ़ना चाहे तो पढ़ लें। यहाँ पे आप लोगों को कर देना इसे एक्सेप्ट के ऊपर क्लिक। एक्सेप्ट के ऊपर आप जैसे क्लिक करेंगे आपको इस तरह से डाउनलोड हो जाएगा और आपके पास यहाँ पे इस तरह से बहुत सारे नोटिफिकेशन आना शुरू हो जाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोगों को ये सारे नोटिफिकेशन हटा देना है और फिर यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं मैं कुछ भी प्रेस कर रहा हूँ तो यहाँ पे हमारी इस तरह से की शो होना शुरू हो चुकी है। मैं कोई सी भी की प्रेस कर रहा हूँ, मैं कुछ भी प्रेस कर रहा हूँ, यहाँ पे मेरी की शो होना शुरू हो चुकी है। मैं नमलॉक खुला हुआ है इस वक्त तो मैं ये नमलॉक भी शो हो रहा है। मैं कैप्स लॉक ऑल खोल लिया, मैं स्क्रॉल लॉक ऑल खोल लिया। तो ये देख लें सब कुछ मेरे पास यहाँ पे शो हो रहा है आराम से, सही है। तो अगर एक और बात, अगर ये आपका ये जो मैं जिसको आपको ये पोजीशन इसकी चेंज करके दिखाऊंगा ये आपका बस किसी यहाँ पे अटका हुआ है तो आप लोग को इसको कैसे करना है, आप लोग को इसी के ऊपर राइट क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको चल जाना है इसी सेटिंग में, सही है। आप इसकी जैसी सेटिंग में जाएंगे आपके पास इस तरह की सेटिंग आ जाएगी। आपको चल जाना है इसके ऑन स्क्रीन डिस्प्ले में, सही है। इसमें जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पोजीशन में। पोजीशन में जाने के बाद आपका अगर यहाँ पे चेक लगा हुआ है इस तरह से तो आप इस चेक को हटा दें और क्लिक कर दें ओके के ऊपर। तो फिर ये आपका आराम से आप इसके आराम से कोई भी पोजीशन कर सकते हैं, यहाँ पे रख सकते हैं, यहाँ पे रख सकते हैं, यहाँ पे जहाँ पे आपकी दिल चाहे तो आप इसको अपनी मर्जी से कहीं पे भी पोजीशन इसकी चेंज कर सकते हैं। तो ये देख लें यहाँ पे ये पूरी सेटिंग हो चुकी है। फ्रेंड्स ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो पसंद हो तो लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।